आप सबको पारो पेज में फिर से स्वागत है। जैसे आप सब देख रहे हैं इस वक्त, ये है हमारा केरी पिकनिक स्पॉट कम रिसोर्ट, जो कि हमारा दापुरिजो में है। तो ये हमारा दापुरिजो से सिपी का रास्ता की ओर है, और यहाँ से आपका ब्रिज धुम्पू ब्रिज का जो एक है, उसको थोड़ा सा क्रॉस करने से यहाँ पे जरम रास्ता का कॉलेज जगह, जो रास्ता का कॉलेज रास्ता यम्पू यरलो का कॉलेज रास्ता से जस्ट सामने में है इनका रास्ता। तो यहाँ पे है। तो इस वक्त जो हम आप सबको दिखाने का मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ आप सबको बतलाना चाहती हूँ कि ये मतलब इतना बढ़िया स्पेस है कि आप सब यहाँ पे अपना प्राइवेट स्पेस ले सकते हो। जैसे कि इवेंट वगैरह, बर्थडे, कुछ भी आप लोग प्रोग्राम होता है तो आपको यहाँ में बेझिझक होके आप लोग बुकिंग कर सकता है। काफ़ी स्पेसेस मिलेंगे, और आपका नॉइज़ पोल्यूशन नहीं है, एयर पोल्यूशन नहीं है, आपका आसपास में कोई घर नहीं है, क्योंकि आप साउंड ट्रैक जो म्यूजिक ट्रैक जो आप काफ़ी खोल के आप यहाँ में एंजॉय कर सकता है, बना सकता है। आसपास में साउंड का दिक्कत होगा, ये सब चिंता करने का जगह नहीं है। तो इसीलिए ये सबसे अप्रोप्रिएट एरिया है, स्पॉट है। आप सब जो भी इवेंट, बड़ा से बड़ा इवेंट, छोटा से छोटा इवेंट, आप सब यहाँ में बुकिंग कर सकते हैं। तो ये है आज हमारा TCS, जो कि दापुरिजो में हमने 3 डेज TCS कॉन्फ्रेंस रखा। 24 से शुरू किया, 25, 26 में, तब 3 दिन कंटिन्यूसली हुआ। तो हम सब ने अभी यहाँ एटलीस्ट कैंप फायर के तौर पे आज यहाँ पे है। तो देख लीजिए, और ये है हमारा सीनियर, ये लोग देख लीजिएगा इस प्रकार से। ये क्योंकि जितना भी हो TCS ने बहुत, कैबिनेट ने बहुत कुछ काम किया, तो 3 दिन 4 दिन, 3 प्रोग्राम तो 3 दिन का रहता है, मगर भी वो 3 दिन को 3 दिन ऑफिशियल 3 दिन बनाने के लिए इससे पहले महीना लग जाते हैं। तो सभी का एग्जीक्यूशन तो बनता है। तो इसीलिए इस प्रकार के सब थोड़ा सा अपना रिफ्रेशमेंट, थोड़ा माइंड रिलैक्स के लिए गेट टुगेदर बनता है। इसलिए ये है। थोड़ा अंधेरा की वजह से इतना दिखाई नहीं मिल रहा, देख लीजिएगा लाइट की वजह से। तो जस्ट पारो पेज अपलोड कर दे रहा है आपको, तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये है हमारा इस बार अगेन TCS प्रेसिडेंट अगेन इनको अपॉइंट किया और ये इलेक्ट किया। तो ये उनका मैडम, TCS मैडम जी, और ये हमारा डॉक्टर मरा, जो कि मेरा पारो पेज में बहुत देखने को मिलता है। ये है बुई सर, मोलर बुई लोग है किसी किसी का। ये मेरा भाई लगता है। हाँ, तो ये सब है। तो थैंक यू सो मच। अभी बहुत कुछ है हमारा इवनिंग खाने पीने को। ये है स्मॉल पोंगल, ये हमारा आयरन लेडी यसंगिना जी, जो कि यसंगिना जी हमारे TCS को सक्सेस कराने में इनका बहुत बड़ा हाथ है। तो ये हमारा प्रेसिडेंट मैडम, ये हमारा बहन, खूबसूरत बहन। तो थैंक यू सो मच मेरा बहन नीनी सोकी। क्या है इसमें, ये क्या है? ये मछली ना पीस है यहाँ पे। कितना डालेगा? और ये है पोर्क चटनी, 760 पोर्क विथ चटनी। तो सैम्पियन है,
इस प्रकार है। पर मैं तो ना लोकल पीती हूँ, ना मैं बियर पीती हूँ, ना मैं कुछ नहीं पीती, बस चाय के अलावा। मैं तो बहुत चल की चाय की बड़ी फैन हूँ। और ये है हमारा कल्चरल सेक्रेटरी, मेरा रिंगने लगता है। ये नाम बताइएगा। मेरा नाम है मिस लयू नानी लुंगते नीलिंग। और पारो पेज को प्लीज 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 सब्सक्राइब करो, लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। और बहन, मेरा नाम है यारिंग नातान। थैंक यू पारो पेज। अब पारो पेज देखते हैं कि नहीं देखते? हाँ देखते हैं हमेशा। ये बहुत बड़ा फैन है आपका। बहुत बड़ा फैन है आपका। ओह, बहुत अच्छा अच्छा लगता है। पारो पेज में एडवर्टाइज भी मिल ही जाते हैं, नॉलेजेबल वाला वीडियो ही आते हैं, इसलिए अच्छा लगता है। पारो पेज को ज़्यादातर औरतों जो है कि औरत लोग मेरा ज़्यादातर फॉलोवर है, बहुत पसंद करता है औरत लोग। बहुत फॉलो करते हैं। थैंक यू सो मच। Okamoga Women Wings. एवरीवन, Okamoga sitting sixth General Conference Search and Selection Committee Chairman or Vice Chairman. One is Adi Nama. Si Manangango Komruksila Nunami Padana. Si Unu Bada Gathering Mama. वो लगा वैसे उन्होंने मतलब सो गए 6 जनरल कॉन्फ्रेंस और वो गए उन्होंने तीसरे के 25 तक का जो मेहनत करके हम लोग को जो साथ दिया है। और दुख इस बात का है आज का प्रोग्राम में हमारा सेक्रेटरी जनरल टीचर श्री टोटल दुलम अभी ऑपरेशन तो सक्सेस हो चुका है, फिर भी वो नहीं आ पाया। और टीम ईटानगर को दोनों तो चांजू में आई। वो लगा तोतर के लिए हम लोग प्रे कर देना है कि उसका ऑपरेशन सक्सेस हो और अच्छा मतलब हेल्थ उसका अच्छा जल्दी मतलब रिकवरी हो। तो मेन जो वर्कर, मेन जो लीड करने वाला अगर मिस होने से हम लोग को भी मतलब मिस करता है कि तोतर दो लोग अभी अपना वो हेल्थ के लिए ईटानगर में है। वो लगा वैसे उन लोग 25 एग्जीक्यूटिव मेंबर्स तागिन कल्चर सोसाइटी के एपेक्स बॉडी सो गैदरिंग सो उन लोग का उन लोग 21-25 जो जर्नी था कि कैसे रहा होगा ये, क्योंकि एग्जीक्यूटिव मेंबर से लको ये अदोलो रोतला आमाद तो आई। ओके उनका वुमेन विंग्स मैडम यातर नासी और को ये टीम का तो सलू का आना दी ओके वो ना आचार्य मातो टीचर्स का 21-25 टीचर्स टीम है वो डॉक्टर मारा और डॉक्टर मोलर कोई अन्य अंबानी दुनिया से जिनका उनका सर्च एंड सिलेक्शन कमिटी है नोनी का लीडरशिप लो आले बनी का वो माना रशीतानु कामा दवा मजीना मा वो टीचर्स टीम टीचर्स 21-25 का तरफ वो अंबानी दुनिया कि नोनी का जगह ये दोगला जो टीम वाली ला रिगा दोगा जिना मा वो तरफ का अंबानी दुनिया वो लगा वो का टीम टीचर्स का आउटगोइंग मेंबर्स उनो मिस नो उनो का कगोना जो आको माई ओके दोस्त दासिंग होगा एकदम एक्टिव शुरू लोग का एक्टिव लीड दंगा जी आज को बातों रबर लाचन जी का तो तू का बिजी को आमाद रहा है और उनो का मिस को जगह मानी जी का प्रॉब्लम हो तो ही तो क्या करेगा ये उपाय का मातो कल का वो लगा दो वो टीम आका उनो का टीचर्स का टीम आका अतु का काम दो जगह समाज का लगा ना रिस्पॉन्सिबिलिटी नमा नुनु अलग में काम रे लाकला को कुनु गुरु नहीं पा तो समाज लो काम रे नहीं ना तो नो उनु के असली नियम जगह 3 टाइम्स consecutive आमा बोलो एक्शन ना दो लेकिन एक्शन ना दो अजय का वो आपको नहीं आरो एक्शन ना बोलो अकेले रिलेटिव आया सी रिंगे सब ज्यादा बितो पावर यूज लाए ज्यादा एक्सेसिव हो रहा है क्या ला
सोशल मीडिया लो मांझी सबको बोलो सिलों लो जमाना लो सोशल मीडिया बहुत हो गया तो वो तुमको रिजेक्ट कुछ का सोशल मीडिया लो देखो ये हमको एक्शन ले लिया ये कागज को दिखाएगा कारण तुम नो दुनिया में तो कारण को नहीं देखेगा ना लड़की या क्या कर रहा वो सिर्फ देखेगा ना सही कर रहा नहीं कर रहा लेकिन वो अंदर में जाके देखेगा तो वो लगा समाज से काम रिला रिना दिया तकलीफ तो है गवर्नमेंट में तो लोग पावर है तो एक्शन ले लिया अब एचओडी है वो गलत कर दिया तो अब एक्शन लेगा लेकिन इसमें ऐसा नहीं है आप निगोशिएट भी करना पड़ेगा कॉम्प्रोमाइज भी करना पड़ेगा नहीं तो आप समाज को लेके नहीं जा पाएगा स्टेकली लक्षण न्यूटन पनकल असो मचक नकती बोलो तो नो समाज को आप नहीं चला पाएगा ये आप लोग सोच के जाना है दोनों का युक्त आदि अजय का दोनों आदि का आई तो लगा सी ज्यादा गैदरिंग तो काम अला चल वो स्पेशली काजू का मिलपा तो वो डॉक्टर महाराज अला डॉक्टर बोई साहब जी दोनों का जो मेहनत हम लोग को जो साथ दिया है हम लोग हमेशा याद रहेगा अगर हमारा भी काम जरूरी पड़ेगा या कहीं जरूरी पड़ेगा तो समय आएगा समाज में हम लोग तो रहेगा एक दूसरों को हम लोग मदद करने का जो जहाँ सुविधा है जहाँ ये है और आउट गोइंग मेंबर साथी का वो तरफ बकार एमोर दोमर को दो बोलो आई ये नहीं माँ वो का मेमोर नीचे ना को दो जब लीडर है तो अपना भाई लोग को अपना टीम को तो कहीं ना कहीं कुछ तो बोलना पड़ेगा गांव में नहीं तो मिल लगे वो मैं बोलो नो आगे लेके नहीं जा पाएगा उन लोगों समझ लो कंट्रोवर्सी चीज भी बहुत आया है ये लाड़जी और तूतर का समय में इतना कंट्रोवर्सी लेके आया है ये इनडिसिसिव लीडर है इलाका में नहीं दोपी अगर ताकिन समाज को लेके जाना है तो हमको उन लोग का बोलने वाला को भी हजम करना पड़ेगा तो हजम नहीं करेगा लोग क्या है वो क्या है नहीं बोलो तो समाज को हम कैसे आगे लेके जाएगा आइए तो लगा आने वाला टीम जो हमको तागिन समाज ने और दोबारा नो तागिन समाज का रिगल अकेला एक मैंडेट दिया है सेकंड जो इनिंग जो आएगा मैं भी कोशिश करूंगा वो इनिंग कैसा खेला है और नेक्स्ट इनिंग कैसे खेलता है वो आने वाला दिन ही बताएगा कैसे आगे लेके जाएगा और मैं अपना को भी उम्मीद करता हूँ कि दोनों पोलो का आया कोलो ओके तागिन का चने बना दिगा आया कोलो मैं भी कोशिश करूंगा सबको लेके चलने का कोशिश करूंगा और तागिन समाज के लिए ही काम करेगा मैं अपना काम को सेकेंडरी सोचता हूँ समाज को प्राइमरी समाज का ड्यूटी को मैं प्राइमरी समझता हूँ वो लगा आने वाला टीम को भी मैं उम्मीद करता हूँ कि हम लोग मिलके ही काम करेगा जहाँ हमारा तागिन समाज का जरूरी पड़ेगा हम अपना काम छोड़ के अपना फैमिली का काम छोड़ के भी हम करने के लिए कोशिश करूंगा क्योंकि समाज में एक मैंडेट देना सबसे बड़ा बात है अगर एक आपको एक मौका और देता है उसका मतलब ये नहीं है कि आप वो मैंडेट को मतलब केयरलेस में काम करें ऐसा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए वो लगा समाज में मैंडेट जी ने मांगो भी अपना दिल से ही डेडिकेटेडली काम करने के लिए कोशिश करूंगा और जितना भी जो आने वाला टीम को भी यही मेरा संदेश रहेगा कि आप लोग सब मिलकर काम करना है जहाँ रिस्पॉन्सिबल देता है चाहे वो छोटा हो बड़ा हो समाज में आपको मौका दिया है तो वो मौका को आप खोना नहीं है आप किस पोजीशन में भी हो चाहे छोटा पोजीशन में भी दो या बड़ा पोजीशन में भी दो आपको काम करना है काम करने से आपको दिखाई देगा ऐसा बात नहीं कि हमको प्रेसिडेंट नहीं दिया सेक्रेटरी नहीं दिया हमने बहुत बड़ा पोजीशन नहीं लिया लेकिन आपका काम से दिखाई देगा ना आप काम ही नहीं करेगा तो आपको कैसे दिखाई देगा कौन दिखाई देगा तो इसलिए होगा अतुबोंगा का मंगशुदू अगर तागिन समाज मैंडेट दिया भी है तो चाहे हमको तो 101% तो देगा नहीं वो तो डेफिनेटली ये है या 60 या 70% देना मतलब तो मैंडेट है हमारा डेमोक्रेसी में वो लगा ये तोलो बोलो राज्य का अतुगा दिगो कैपेसिटी दो पदिगो को कोशिश रहे और ये इमेज डाउन देवे का ये क्या है वो क्या है राणे का दो इन पर अलाचित तो मनो क्या मत लगे क्योंकि हम अपना काम करने से हो गया दोनी पोलो में इचोर ते आउट काया ना दोस्त गलती रिपंदी मारे आई तो लगा दोनों आदिवासी लोग जो आने आती है
si monuga outgoing executive members oka ngoga women's going team oka ngoga Dr. Mara Dr. Bui dunia dia aji nama और लगा ने दिया आलू आयु भाई उमाबे इतना मेहनत किया है स्पेशली वो कन्या सिंकम जो इतना मेहनत किया है मैडम और टीसीबी हो गया जो अजय मदद में आ दिया प्रेसिडेंट सेक्रेटरी आ दिया चलो तो मैंने कहा पड़ा को घुमा देते वो मैं बोलो उन्होंने बड़ा पिकनिक कर सकता था लेकिन लोग करे साहब लोग स्तुति वन का जो कॉन्फ्रेंस था पिकनिक दिन वाकामन में पूरा ट्रोल किया है हम लोग का डोनेशन को लेके देखो उन लोग एंजॉय कर रहा है भाई और लगा वैसे लोग का तो वुमेन पार्टी अरेंजमेंट किया है तो उन लोग डोनेशन को नमा तो लोग कयामा तो बड़े जगह थोड़ा सा तो ये भी कंट्रीब्यूशन का भी होता होगा वुमेन अधिकार ग्रुप मजीना मांगो वुमेन टीम अम्बोने तो ना दोनों आते से बता दो इधर बोलो और भी हम लोग आगे लेके जाए भाई दोनों का इंक्रीमेंट पाते बोलो तो दोनों का कोशिश करेगा तो लगा दोनों का न्यू टीम दोनों का आइडिया को तो बोलो और दोनों के आप लोगों को तो बोलो शेयर करना है आपको फर्स्ट टाइम लोगों का एक्सपीरियंस मत दो ये बोलो क्या होगा हमको समझा ही नहीं ये अकोले में बोलो ये सयाम यारो आई तो देखा है तो केवल मुकुतला का आकुमा मीटिंग पूजेगा हमारा तो समाज कैसे चलेगा ना तो लगा टीम आले देते बोलो और आगे बढ़ने के लिए बढ़ता है तो टीम आले में बोलो कोऑर्डिनेशन कामा बोलो हर ऑर्गेनाइजेशन में हर एनजीओ में कोऑर्डिनेशन को कामा देते बोलो तो होगा नहीं मैंने कहा वो once again ओम्बोने तो लाई थैंक यू टीम वो मैडम यासोकनी कदना नो सो बोनुगा जो apung ami do pabri o nori di tala so dia jenang mo medom nyatar nasi aka kono women wings ga outgoing president ai no medom no godong gela mangram kanoma ba Dr. Mara anuga chairman search and selection committee apung ami no to do bolo ai mar gito ka si onuga senyenga search and selection committee ni tolo bolo raya jika aka nanga aka Dr. Sar no so atok ai तो लगा वासी मनोगा डॉक्टर जय मारा आई सिलेक्शन सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन है सर नियम बजे के तंग को बोल थे भाई सर पारो पे से आने नक लगा हुआ पारो पे लारे तो कोई पे लगे तो वो लगा वो डॉक्टर मारा का लगा वो सबको ओके ओके मैडम और डॉक्टर मारा जी हम बोले तो ना दुनिया आई ओके मैडम और डॉक्टर तला का सी मनोगा डॉक्टर मोलर कोई DHO तपड़े जो आई सी मनोगा वाइस चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी का सिलेक्शन कमेटी का सारनो चमन आला तो नारक जी तो का सी मनोगा सेंग 21 28 के एग्जीक्यूटिव मेंबर सिलेक्शन कमेटी का वाइस चेयरमैन सी मनोगा वाइस चेयरमैन डॉक्टर मोलर भाई DHO तपड़े जो Ombonji sar और no सिर्फ चाला सो करना नारकी नवा प्रोग्राम सो आदि नवा आई ये कन्या सिंकम हमारा कल्चर सेक्रेटरी की तरफ से रिया सर को कांग्रेचुलेसन के तौर पे गिफ्ट प्रेजेंट कर रहा है। इनका कहना है कि रिया सर बहुत अच्छा लीडर है और तुतर सर नीमा सर उनका बहुत अच्छा वर्ड बोला उसने उसका कहना है कि एक एनर्जेटिक है एक बहुत मेच्योर है थैंक यू सो मच मतलब सार को प्यार है सबसे नीमा सर रहने से नीमा सर को भी देखा सोचा था नीमा सर अनफॉर्चुनेटली ये बार कॉन्फ्रेंस में भी देखा है कि बहुत दुख लगा है हम नीमा सर को बेग स्टेज से मिलकर हम बोला भी था कि आपको हम भरोसा था आप मेरा कल्चर को दबाएगा बोलते ना मगर अनफॉर्चुनेटली बेचारा वो जो है इतना मतलब उसका फेस में पूरा दिखाई दे रहा है उसका पेन ना
फिर भी रह रहा है कॉन्फ्रेंस को, तो कोई बहुत मतलब आदमी में एक अलग अलग गुण है लीडरशिप को लेके ना, सोसाइटी को लेके। जैसे रिया सर है, तो जैसे गोल्डन जुबली में भी हमको सीधोजी में एग्जीक्यूटिव भेजने का मौका मिला था, तो उसमें भी मेरा जो टीम था, स्पेशली प्रेसिडेंट सेक्रेटरी, इतना मतलब सपोर्ट। हमारा टीम जो टीचर्स टीम हमेशा रहता है फ्रंट में, रात का 12-1 बजे तक, जब तक मेरा प्रोग्राम चलता है, लीड बाय प्रेसिडेंट सेक्रेटरी। तो उसमें तो सेक्रेटरी साहब तो उठ के बीच बीच में नाचता है, तो मतलब ये होता है आपको इनकरेजमेंट हम लोग को तब मिलता है सच में। तो इसलिए सीनियर्स लोग को भी मतलब ये मैसेज तो हम बार बार कहता है, आप लोग भी प्रोग्राम जब आप रखते हैं तो एंजॉय भी करना है ना, तो प्रोग्राम रखना भी क्यों है जब एंजॉय करना ही नहीं है। आपको इसको खोल दीजिए ना थोड़ा अभी। ये देख ओलो को हाँ फेस आईडी से हो जाता है। मरा सर का ये नज़ारा किसी ने नहीं मालूम होगा उनका हिडन टैलेंट मरा सर का हिडन टैलेंट। मरा सर इस प्रकार का एक रूप है ऐसे हम्बल पर्सन, साथ साथ में वो एक बहुत मतलब इंटरटेनर भी है और इंटरटेन भी करते हैं। ये जस्ट हम लोग TCS ग्रुप ने केयर और इस बात में कैंपायर की तरह अपना प्राइवेट स्पेस निकाल के हम सब ने अभी एक नाइट अपने नाम किया। इसलिए देख के कोई इसको गलत नहीं समझना है।
तो ये सब हम लोग का इंटरटेन बनता है, तो अपना प्राइवेट इंटरटेन का पोर्शन था, इसे जस्ट हमने बना दिया पारो पेज के लिए। TCS वुमेन विंग और TCS ने हम सब ने कैंप फायर, उस दिन TCS कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसी का कैंप फायर है। तो इतना तो हम बनता है, इंसान है हम भी। जैसे कि हमारा सर भी इतना इंटरटेनर है, वो भी बहुत इंटरटेन किया। थैंक यू सो मच। देखिए ये हमारा TCS प्रेसिडेंट और मैडम जी फोटो खींच रहा है, तो TCS का सर सभी ने नज़ारा देख रहे हैं।